खड़ा हो जा बेटा। ये लो सर। बुरे बेटा एक बात बता, इस दुनिया के अंदर तेरा सबसे ज्यादा अपना कौन है? सर मेरा अपना? क्या तुम्हें देख के नहीं लगता ये मेरी औलाद है? दोस्तों आज मैं आपको टॉप 50 प्लस फनी साउंड इफेक्ट के बारे में बताने वाला हूँ, जो कि आप अपने टिकटॉक के कॉमेडी वीडियोस के लिए यूज़ कर सकते हैं। चाहे आप और भी कॉमेडी वीडियोस बनाते हैं अदर प्लेटफॉर्म के लिए, तो भी आप उसके अंदर ये यूज़ कर सकते हैं। उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया था, उनमें मैं आपको 35 साउंड इफेक्ट के बारे में बताया था, जो कि बहुत ही सैड भी थे, कुछ एक्शन भी थे, कुछ कॉमेडी भी थे, कुछ फनी भी थे। इस तरह से मैंने कुछ साउंड इफेक्ट के बारे में बताया था और आपने बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स दिया। इसलिए मैं ये न्यू वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपके लिए और भी बहुत बेहतरीन यहाँ पे फनी वीडियो फनी साउंड इफेक्ट के बारे में बता सकूँ। इस वीडियो में सिर्फ आपको फनी कॉमेडी के लिए आप फनी साउंड इफेक्ट आपको मिलेंगे, तो आप अपनी कॉमेडी वीडियोस के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो ये टॉप 50 प्लस साउंड इफेक्ट कौन से, वो सब कुछ मैं आगे इस वीडियो में बताने है, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। हेलो गाइस, मेरा नाम है शैलेश जाला और टेक्निकल शैलेश यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे मैं जो आपको टॉप 50 प्लस साउंड इफेक्ट जो बताने वाला हूँ उसको डाउनलोड कैसे करना है वो मैं वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है। चलिए यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले ये साउंड इफेक्ट आपको सुना देता हूँ। Wow!
तो दोस्तों अब बात आती है कि इसको डाउनलोड कैसे करना। तो सिंपल सी बात है कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर आपको एक लिंक मिल जाएगा, उस लिंक के जाके आप इस टॉप 50 प्लस साउंड इफेक्ट को यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। और एक मैं बात बता देता हूँ कि यहाँ पे अब इसी सीरीज पे और भी मेरे वीडियो आने वाले हैं, जैसे कि यहाँ पे मैं अब जो एक्शन साउंड इफेक्ट होगा उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा, और इसके बाद ये दूसरा एक वीडियो और आएगा जो कि एक सैड साउंड इफेक्ट होगा। इसके अंदर आपको बहुत सारे सैड साउंड मिलने वाला है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको इस तरह से यहाँ पे वीडियो साउंड इफेक्ट आपको मिल सके। तो दोस्तों इनमें से आपको कौन सा वाला यहाँ पे साउंड इफेक्ट अच्छा लगा वो नीचे मुझे कमेंट में जरूर बताना, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना। तो आई होप दोस्तों वीडियो को पसंद है तो लाइक करना, शेयर करना, और इस वीडियो में कोई सवाल हुआ तो नीचे कमेंट जरूर बताना, मिस कर दे दूंगा। और आप हमारे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साइड में लोग पसंद हर आने वाले वीडियो की जानकारी आपको मिल सके। तो बस फ्रेंड मिलते हैं अगले वीडियो में।